है फ्रेंड्स, सुबह सुबह का वक्त है। सुबह तो नहीं रही, दोपहर का वक्त है और मैं जा रही हूँ बच्चों को लाने के लिए। कुछ लोग ऐसे देखते हैं मुझे, ये मतलब ब्लॉगिंग करते हुए, कि जैसे लग रहा है मैं कोई क्राइम कर रही हूँ। करीब धूप में कुछ भी सही से दिख नहीं रहा है। हाँ, सो अब मैं जाने लगी हूँ। काफ़ी दिनों बाद फ्रेंड्स मैं निकली हूँ हफ्ते दिन, मतलब इस रोड में बच्चों को रिसीव करने के लिए। फ्रेंड्स मेरे स्कूल पहुँचते ही बच्चे जा चुके हैं। फ्रेंड्स मेरे स्कूल आते ही बच्चे फ्रेंड्स के साथ जा चुके थे और मैं जैम में फंस चुकी थी। रश इतनी थी कि रश इतना थी कि रश की वजह से जैम में मैं उन्हें देख नहीं पाई, क्योंकि ठीक यहीं पे थी और जैम लगी हुई थी। जैम की वजह से, रश की वजह से मैं उन्हें देख नहीं पाई। सो फ्रेंड्स चलते हैं घर को, बच्चे वहाँ होंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ दोपहर में इतनी फोर्स में गाड़ियाँ चलती हैं, इसलिए वो लोग फ्रेंड्स के साथ दूसरी रूट से चले जाते हैं। चलो फ्रेंड्स, आप लोग किस रोड से आए? मेरे साथ आए, पीछे पीछे। शैतान बच्चा। देखिए फ्रेंड्स, ये लोग पूरे रास्ते मेरे पीछे पीछे मेरे साथ आए, बट ये लोग बताए नहीं। अभी जब घर के पास पहुंच गई मैं, तब मिले और बोले कि मैं आपके साथ आई हूँ। हमना को देखे स्कूल से आ ही के सो गई बेबी मेरा। अबू मना कर रहे हैं मत छुओ, माया लगता है। तो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब? मैं जा रही हूँ अभी ट्यूशन। मैं मदरसा से आ गई थी, बट मैं उस वक्त का शूट नहीं कर पाई थी, पर अभी मैं जा नहीं पाई। सो फ्रेंड्स, मिजान आ चुके हैं और इनका नाश्ता पानी हो चुका है ना मिजान? पहले खा लो, उसके बाद। पता नहीं कौन बोल दिया है। फुई का क्या आने वाला है मिजान? घुमा देंगे तुम, देखो। चाओ कहाँ जाने वाले हैं? क्या आने वाला है? क्या आने वाला है? क्या है, देख ले, कुछ मंगाना है तो बोल। फ्रेंड्स, मिजान और आमना ये लोग सारे सब गए थे घूमने। क्या हुआ आमना, आपको घूम के कैसा लगा? डेकोरेशन नहीं था पूजा का, हो रहा है तो इतनी सैड क्यों हो? मिजान को देखो कितना एक्साइटेड है। नहीं, नींद आ रही है, बड़ा सवेरे। फ्रेंड्स ये पुलाव, ये हमारी दिल फ्री जाने वाली है और भाई गए हैं लाने के लिए, और हम लोगों को पूरा घर सेटअप करना है, क्योंकि फ्रिज के लिए जगह भी बनाना पड़ता है ना। एक रूम है और उसमें सारा कुछ एडजस्ट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, बट हो जाता है, आदत है। इसे वहां रखना है, इसे बट क्या क्या कहाँ रखना है ये सब मैं बाद में सेटअप के बाद दिखाऊंगी। फिलहाल अभी घर का कुछ ये नजारा है। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे वॉशिंग मशीन थी और यहाँ पे सारा ये वॉशिंग मशीन का ही सेटअप लगा हुआ था। यहाँ पे मशीन है, वहाँ पे पानी है, नीचे में नाली है और यहाँ पर पूरा पानी है। वो वॉशरूम बाथरूम है। अच्छा करो, ये दोनों आएंगे मेरे हेल्प के लिए, मेरे पूरे सामान को, मेरे जगह को, सामान को चेंज करने के लिए, इसलिए लगाओ। सो फ्रेंड्स, हमारी फ्रिज आ चुकी है और ये रही। अभी सब कोई रख कर गए हैं
वाह है, काफी ब्यूटीफुल है फ्रिज। डी और दानिश, थैंक यू सो मच। आप लोगों की पसंद बहुत खूबसूरत है। इसे अंदर से तो देख लो। वाह माशाल्लाह। चलो अभी हमारी फैमिली बहुत छोटी सी है, तो हम लोगों ने सिंगल डोर का लिया है। जो है वो माशाल्लाह है हमारे लिए। चलो कुछ कुछ रखना है, जल्दी जल्दी रखो। प्रॉब्लम हो गई फ्रेंड्स, फ्रिज के लिए एक बोर्ड की ज़रूरत है, वो भी बन जाएगी, कोई बात नहीं है। ये रही डार्क नेवी ब्लू फ्रिज है ना बेटा? ओ माशाल्लाह। हम लोगों ने शाम से बहुत ही यहाँ का सेटअप चेंज करने की कोशिश की है फ्रेंड्स। बहुत ज़्यादा मेहनत हुई है। ये यहाँ की आशिया सो चुकी है। बुक का जो सेल्फ था वो यहाँ है, इसी पे हम लोगों ने इंडक्शन रखा है। पानी की जो डिस्पेंसरी थी वो यहाँ रख दी। ये सब कल होगा सेटअप। ये बन रही है और ये आमना कर रही है ब्रेकफास्ट। अपने टेडी के गोद में सोई हुई है। ये रहा उनका ब्रेकफास्ट। क्या तरीका है, हाँ क्या तरीका है ये। और ये जो बेंच था बुक के स्टडी का, ये कुछ यहाँ आ चुका है। ये सारा सामान सबको सेटअप करनी है। और फ्रिज यहाँ है। खैर इसकी वायर बहुत ज्यादा छोटी है, तो इस वायर को हम लोग बड़ा तो नहीं कर सकते, लेकिन बोर्ड यहाँ पे एक सेट करना है तो फ्रिज यहाँ पे आ जाएगी, क्योंकि अभी भी यहाँ इतना गैप है। और वॉशिंग मशीन को हम लोगों ने यहाँ पे कर दिया और यहाँ का सारा स्पेस खाली है, देख सकते हैं। और ये रहा घर, जो कि यहाँ से वहाँ तक काफी बड़ा दिख रहा है फ्रेंड्स। और फ्रिज को हम लोग अंदर से देखते हैं। माशाल्लाह, क्या आमना की हरकतें देखें। हाँ, और बिस्मिल्लाह में आशिया ने अब्बू के लिए खजूर और अपनी चॉकलेट्स जो उन्होंने नहीं खाई थी कि हमारी फ्रिज आएगी उसमें रखूंगी। और इसमें शायद हाँ इसमें बटर है जो वो रख चुकी हैं। और इसमें सारा सामान रखना भी बाकी है। खाओगी ऐसे? हाँ उठो। ये आशिया अपने सामान को सेट करना शुरू कर दी। यस, बच्चे की हरकत देखिए, ये देखिए, ये देखें। छोटा सा ही चलिए आ रही है। बस देखें, ये मैगी क्या सब्जी। ये अब खरी हो क्या गई। आसिया को डिस्टर्ब करने में ये कहीं से नहीं चुकती है। चलो ये खोल के ये खोल कर, ये भी खुलता है, इसमें रख दो पोटैटो। सो फ्रेंड्स, मैं मदरसा से आ गई थी और अम्मी ने मुझे खाना दे दिया, अमिना को भी। तो चलते हैं खाना खाने। और ये आज का मेरा यूनिफॉर्म, आई मीन ड्रेस। इसको कब सुखाइएगा? हाँ? फ्रेंड्स, यहाँ पे आशिया अपना क्लास का टास्क कर रही है ना? क्या कर रही हो बेटा? होमवर्क। कौन सा चैप्टर? चैप्टर 12। ओ
और यहाँ पे आमना खड़ी होकर के इनका देख रही है। क्या कर रही हो आमना आप? मेरा हो गया। और ये सीजर्स के साथ क्या हो रहा है? क्या नहीं हो रहा है? क्या कर रही हो तुम आमना? कहाँ जा रही हो? चेंज कराने? ओ लो ले आओ जा करके चेंज। तो फिर देखिए फ्रेंड्स, आमना क्या कर रही हो? हेयर ड्राई से सुखाओ। नहीं, गरम लगता है इससे। हेयर ड्राई से गर्म लगता है। ओह देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, आशिया जो है ये बन रही है, नेता बन रही है। कहाँ जा रही हो? ये लोग क्या खा रही है? पाली पाली हो गया खजूर, फिर भी रख देते हैं, कोई बात नहीं। खजूर नहीं, इसके नीचे से पानी चल रहा है। जाके आदमी की जान देख ले गया है। ये बना ना, और बाकी सुबह स्कूल में हमको ये लोग सुबह भी खाने का इंतजाम कर रही है। सुबह नहीं खाएंगे, ये अच्छा नहीं लगता। सुबह में बांटूंगी किसी फ्रेंड को, किसी को नहीं बांटूंगी। अकेले? ये जम गया। जाओगे? देखिए फ्रेंड्स, जैसे आदत है अपने सामान को चेंज करके खाने का। दवा खाएगा। एक भोजन जब भी रसमाल का फर्क है। अरे इसका बोल। फ्रेंड्स, अब्बू बोले दोनों का एक वजन है, एक जैसा है टेस्ट। तो एक वजन जमीन आसमान का फर्क है। और आशिया अपने वेट और के वेट में जमीन आसमान का फर्क है। सही में जमीन आसमान का फर्क है। मैं अभी मैं रियल वेट चले पर पढ़ाई पढ़ाई मेरे बच्ची की जंप टाइम स्टेशन में। हाँ कैसे? यहाँ आए थे ना, जी तो दादा आकर के कहा थे यहाँ से उनको ले जाएंगे, बच्चे को मारता तो लाठी घूमता ही जी वहाँ जाकर काम से आते, पहले अपनी जमीन करके हलवे वाले से पिलाने के बाद पानी नहीं पिला करके फिर चाय पिला के तब हम घर में जाते हैं। तो मैंने अपने अब्बू को किसी तरह का ये नहीं दिया। इतना खुश थे मेरे अब्बू हमसे कि जब जाने का वक्त हुआ तो बीमार हो गए। जब गए अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सो कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर ऑफिस होंगे, अल्लाह ताला के अमान में होंगे। मेरे अब्बू मेरे दादा जान की कहानी बता रहे कि वो अपने अब्बू को कोई ऐसी तकलीफ नहीं दिए थे। मैं भी नहीं देता, है ना अब्बू? मैं भी नहीं देता, मैं भी नहीं देता। हाँ, ये भी अपने अब्बू को कोई तकलीफ नहीं देती है ना अब्बू? इतना हम उनको प्यार दिया कि लास्ट में जब जाने का वक्त हुआ जी तो हमको बोलवाए थे यहाँ तो पद लगा हुआ नहीं कि पहुँच जाए। जी शाम का टाइम, असर के टाइम में उनका मिट्टी हुआ। फ्रेंड्स, अब्बू जो थे अब जा रहे हैं। जी जी जी। और 1 लाख की फोन आई थी मुझे, और यहाँ आप लोग आ जाएं। आप लोग आ जाएं। घर में कारपेट लग रही है, चलिए देख लें। मैं अपने वॉशरूम के लिए गेट चॉइस करने के लिए जा रही हूँ। नीचे पापा खड़े हैं, बुलाए हैं, तो मैं जा रही हूँ उसको। वैसे अम्मी के घर में कारपेट लग रही थी, मैं वहाँ जाने वाली थी, बट नीचे पापा आके बोले कि आ जाओ नीचे, इसलिए आप लोग चली जाना ड्राइंग क्लास। ठीक, जान जा रहा है, मैं उसे सीढ़ी तक छोड़ने जा रही हूँ। ये दौड़ दौड़ के जा रहा है। जाओ, मैंने उसे छोड़ दिया। सो अब्बू जा रहे हैं मेरे साथ, और हम लोग जा रहे हैं मेरे वॉशरूम का गेट अब्बू दिखाने के लिए लेके जा रहे हैं ना अब्बू। सो अब हम लोग चलने लगे हैं। सो पूजा स्टार्ट हो गई है कि अब्बू की कल से होने वाली है? कल से होने वाली है।
क्या चीज? पूजा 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 भी टाइम है भाई। दुर्गा पूजा। हाँ, हाँ स्टार तक खैर हो जाएगी इधर। हाँ, तो चलिए फ्रेंड्स, पहले पार और साथ लेकिन वैसे हो तो ये कोई सीन चल रहा है भाई। तो अब हम हमारे स्कूल के पास आ चुके हैं, हमारे बच्चों के। चले अब्बू, आइए। हाँ, ये रहा। चले फ्रेंड्स, थोड़ा आगे। चश्मे बनते हैं, चश्मे फ्रेंड्स अब्बू जा रहे हैं, देख लें। ये बहुत अच्छा हुआ कि मैं ब्लॉगिंग कर रही हूँ, मेरे ब्लॉग में अब्बू आते हैं, सबको आता है। ये क्या भाई, यहाँ पे ये चप्पलों का होलसेल मार्केट है। ये सारा एक लाइन से इसी तरह का मार्केट लगा हुआ है। चले चले, अभी आशिया और आमिना गए होंगी ड्राइंग क्लास, और मैं जा रही हूँ अबू के साथ गेट को चॉइस करने। मैं चॉइस करके आ जाऊंगी, फिर वो लोग ला के फिट कर देंगे। यहाँ छोटे छोटे सा अम्ब्रेला सेल हो रहा है। ये स्कार्फ की शॉप है, और यहाँ पे शूज सेलिंग होता है, ये भी अच्छा शॉप है। और यहाँ पे स्टॉल, स्कार्फ, हिजाब, ये सब सेलिंग होती है। और ये कोरेक्स सैंडल की शॉप है। हाँ, मेरे बच्चों का जो सैंडल है मैं यहाँ से ले गई थी स्लीपर, वो टूट गया। उन लोगों को कहना होगा। सचले अब्बू हैं, अब्बू से मुलाकात हुआ। देखिए दोनों भाई मिल रहे हैं। एक लड़का मेरा फोन गिरा रहा था, गिराते हुए मतलब हाथ मार दिया था चोरी करने के इरादा से, लेकिन मेरा जो ग्रिप इतना मजबूत है ना पकड़ कि मैंने अपना फोन छोड़ा नहीं। किसान आना बाहर से सामान लेके। क्या लेके आए हो? ये क्या है? ये क्या है? ओह, क्या वीडियो हमारी आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएं, और वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब लाजमी करें। और फिर मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।